एक बंदा सऊदी अरेबिया में मस्जिद नबवी में बैठा हुआ है और एक बाउल रखा है बराबर में। क्या रखा हुआ है? बाउल में पानी है और कॉटन ले रहा है, डुबो रहा है, जुबान को लगा रहा है, डुबो रहा है, जुबान को लगा रहा है, डुबो रहा है, जुबान को लगा रहा है हर थोड़ी देर। पूछा गया ऐसा क्यों करते हो? नहीं, जो सलाइवा जनरेट होता है ना, डेवलप होता है सलाइवा मुंह में, ये अगर नहीं होता तो जुबान जाकर तालू को चिपक जाती, ये जुबान जाकर तालू को चिपक जाती, फिर खींचे तो खून निकलेगा, फट जाएगी जबान, चकला हो जाएगी। तो अल्लाह ये जो थूक ला रहा है ना, ये कौन ला रहा है भाई जुबान पर? कोई प्राइम मिनिस्टर, कोई प्रेसिडेंट, कोई साइंटिस्ट, कोई नहीं, ये अल्लाह ले आ रहा है। और हम नाशुक्रगुजार है अल्लाह के, अल्लाह ने क्या दिया। ये एक भी अगर मैं बोलूँ ना तो पूरी दुनिया को आप खरीद लें, ये कोई नहीं दे सकता आप।